तो दोस्तों आज हम जा रहे हैं अड्डा ठींगी अल मुजम्मिल मोटर्स मुल्तान रोड अड्डा ठींगी पे अपनी बाइक की सर्विस करवाने के लिए। तो आपको जाकर चेक करवाते हैं। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों क्या हाल चाल है सब भाइयों का। उम्मीद है कि सब भाई ठीक ठाक होंगे। तो दोस्तों आज हम आए हुए हैं वर्कशॉप पे होंडा की पे अपने बाइक की सर्विस करवाने। तो आपको वर्कशॉप का जो है वो व्यू चेक करवाते हैं। तो उसके बाद इसका रिम जोन सा है ना वो इधर से ऐसे टेढ़ आ गई है। एक तो इसका ये इशू था, एक इसके यहाँ पर जो है वो पानी आ जाता है, ये वाला था। और एक इसके हैंडल के जो है कप हैं वो ख़राब हो गए थे, वो सही करवाने आए हैं। केड़ा वाला है ना वाला मॉडल भी तो चले हुए खड़े, भी तो चले हुए खड़े। देखना है काफ़ी जो है वो पहले सीडी के डलवा के ट्रेन की है, इससे वो दोबारा उसमें एक दफ़ा फैन रखे आएगा सफाई लेगी वाली मशीन की। तो दोस्तों ये लगी हुई है हमारी बैटरी चार्जिंग पे, ठीक है ना भाई। एक एक पे जितने भी औजार है ना पूरे पे
ਸਹੀ, ਹਰ ਕਿਸੇ ਦੇ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ, ਉਹ ਛੋਟਾ ਪੇਚਕਸ ਵੀ ਹਰ ਕਿਸੇ ਦਾ ਅਲੱਗ ਲੱਗੇਗਾ ਤੇ ਬਾਕੀ ਸਾਰੇ ਵੀ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਹੈਗੇ। ਉੱਥੇ ਜਾਓ ਨਾ ਤੇ ਇੱਕ ਹੀ ਬਸ ਹੈਗਾ ਇਹ ਉਹਦਾ, ਉਹ ਸਾਰੇ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ। ਹੋਰ ਹਾਜ਼ਰੀ ਵਾਲਾ ਸੈਟਅਪ ਹੈ ਇਹ, ਤੇ ਕੰਪਿਊਟਰ ਹਾਜ਼ਰੀ ਵਾਲਾ ਹੈ ਨਾ। LCD ਨਹੀਂ ਚੱਲਦੀ ਟੱਚ, ਇਹ 골ਡਨ ਆਇਆ ਨਾ ਪੈਨਸਲ ਨਾ ਯਾਰ ਇਹਦੀ ਨਾ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾਈ। ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਚੈੱਕ ਤੇ ਕਰਵਾਓ ਅੱਗੇ ਕੀ ਲੱਗਾ ਇਹਦੇ ਯਾਰ। ਵੀਡੀਓ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਵੇਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਵੀ ਇਹ ਹੋਂਡਾ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂ ਕੀ ਮਸਲਾ ਇਹਦਾ। अच्छा तो दोस्तों बाइक की सर्विस जो सी है वो बहुत ही आला हुई है। इन्होंने काम बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त किया है, हमें इनका काम बहुत ही ज़्यादा पसंद आया है। इन्होंने हवा वगैरह चेक करके और उसके बाद फ्री ऑफ कॉस्ट हमें बाइक धोकर भी दी है। और वो बाइक धोते धोते हम थोड़ी देर आराम करेंगे और आराम करने के बाद हम जो है वो बाइक जो को टेस्ट करने चलेंगे। तो दोस्तों बाइक टेस्ट की है, बाइक के अंदर कोई इशू नहीं है, कोई टेंशन नहीं है। अब हम घर वापस चलेंगे, बाइक हमारी बहुत अच्छी सर्विस हुई है। तो दोस्तों आपने भी अगर अपनी बाइक की सर्विस करवानी हो, बहुत ही बेहतरीन सर्विस करवानी हो, तो आप जा सकते हैं अल मुज़म्मिल मोटर्स, मुल्तान रोड ठींगी पे। तो वहाँ से आप जब बाइक की सर्विस करवाएंगे तो आपको तसल्ली बख्श काम मिलेगा। दोस्तों आपने भी अगर अपनी बाइक की सर्विस करवानी हो तो आप भी इसी वर्कशॉप से करवाएं, हमें बहुत ही ज़्यादा पसंद आई है ये। तो इंशाल्लाह दोबारा भी आते रहेंगे। तो दोस्तों व्लॉग को यहाँ पर एंड करेंगे। अपना और अपने प्यारों का बहुत सारा ख्याल रखिएगा, हमें अपनी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।